ज़्यादातर पेशेंट्स मुझसे पूछते हैं कि हमें खांसी रात को ही क्यों होती है, क्या जब हम लेटते हैं तो खांसी क्यों होती है। देखिए, इसके दो कारण हैं। पहला, तो जब हम लेटते हैं तो हमारी सांस की नली मुड़ जाती है, सिकुड़ जाती है। उस सिकुड़ने की वजह से वहां पे लगता है धसका और पेशेंट को कफिंग स्टार्ट हो जाती है। दूसरा, जिन लोगों को खांसी के साथ नाक में भी बलगम की प्रॉब्लम है, वो जब लेटते हैं तो नाक से पीछे की तरफ यानी कि गले में बलगम गिरता है। वो बलगम गिरता है, जमा होता है और धसका आता है, पेशेंट को कफिंग बढ़ जाती है। तो कोशिश करें जब भी आप सोएं तो अपना सिरहाना थोड़ा सा ऊपर कर लें। अगर आपको खांसी है तो आपको रात को सोने में तकलीफ नहीं होगी। धन्यवाद।